नमस्कार दोस्तों, घर के नुस्खे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि घर बैठे ज़ुकाम का उपचार किस तरीके से किया जाए। दोस्तों, सर्दी आ गई है। सर्दी में सर्दी ज़ुकाम होना बहुत ही आम बात है। सर्दी ज़ुकाम कभी भी हो सकता है। बच्चे, बड़े और किसी भी इंसान को कभी भी सर्दी ज़ुकाम हो सकता है। तो चलिए, आप परेशान मत होइए। मैं आपको जो नुस्खे बताऊंगी उसका आप घर बैठे उपचार कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ। हमें सबसे पहले ज़रूरत है गरम दूध की। गरम दूध में थोड़ी सी काली मिर्ची पाउडर, जो कि हमने सुखाकर मिक्सी में इसका पाउडर बना लिया है। थोड़ा सा काली मिर्ची पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी हल्दी डाल के हम ये तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही लाभदायक होता है। इससे सर्दी जुकाम तुरंत ही गायब हो जाता है। हमको पता भी नहीं चलता, हमको बहुत राहत मिलती है। सर्दी जुकाम से सर भी बहुत पेन करता है, गले में भी दर्द होने लगता है। बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं जिससे हमको तकलीफ़ें होती हैं। सर्दी जुकाम में हमें मेडिसिन्स का इस्तेमाल बहुत कम करना चाहिए। हो सके तो उनको अवॉइड करना चाहिए और देसी नुस्खों का इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये मेरा नुस्खा है, जिसको आप आजमाइए तो आपको बहुत राहत मिलेगी। ये मेरा पहला नुस्खा है, जिसमें गरम दूध में काली मिर्ची पाउडर और हल्दी मिला के पीने से आपको राहत मिलेगी। चलिए, मैं आपको अपने दूसरे नुस्खे की तरफ ले जाती हूँ। मेरा दूसरा नुस्खा है गरम पानी। गरम पानी में आप नींबू डालकर और थोड़ा सा प्योर हनी डालकर मिलाइए। ये देखिए, मैंने गर्म पानी में हनी डाल दिया है, नींबू डाल दिया है। जो ये तैयार हुआ है मिक्सचर, आप इसको, ये देखिए, ये तैयार हुआ है। आप इसको पीकर सर्दी जुकाम में आराम पा सकते हैं। आपको बहुत आराम मिलेगा। तो ये था मेरा दूसरा नुस्खा। अब हम आपको अपने तीसरे नुस्खे के बारे में बताएंगे। तीसरा नुस्खा है हमारा अदरक। अदरक एक ऐसी चीज़ है जिससे आपको सर्दी जुकाम में बहुत आराम मिलेगा। अदरक का रस निकालकर उसमें शहद मिलाकर पीने से आपको सर्दी जुकाम में तुरंत आराम मिलता है। अदरक इजीली हमारे घर पे अवेलेबल होता है, जिसको हम आसानी से सर्दी जुकाम में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थी मेरी तीसरी टिप्स। चौथी टिप्स मैं आपको बताऊंगी कि गर्म पानी में नमक डालकर और चुटकी भर हल्दी डालकर पीने से आपको सर्दी जुकाम में बहुत आराम मिलेगा, क्योंकि इससे आपके गले की भी सफाई होगी और आपकी नाक जो पूरी तरीके से ओपन हो जाएगी। तो कुछ नहीं, बस थोड़ा सा नमक और चुटकी भर हल्दी आपको बहुत राहत देगी। तो दोस्तों, आपके पास मेरे ये छोटे छोटे नुस्खे हैं, जिसका इस्तेमाल करके आप सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों को आसानी से दूर कर सकते हैं। याद रहिए, जुकाम में आप बाहरली मेडिसिन्स या कोई भी क्रीम या किसी भी तरीके का लिक्विड नाक में ना लगाएं। इससे साइड इफ़ेक्ट होने का भी डर रहता है। आप चाहें तो ऐसे नुस्खों का इस्तेमाल करके भी आसानी से सर्दी जुकाम को दूर कर सकते हैं, जिसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। दोस्तों, आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आप आने वाली मेरी सारी वीडियोस को देख सकें और मेरी इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें, ताकि इस वीडियो का लाभ आपके साथ आपके दोस्त और आपके परिवार वाले भी उठा सकें। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर करूँगी। धन्यवाद दोस्तों।